हेलो हाय दोस्तों, नए वीडियो में स्वागत दोस्तों। और अमेज़न से एक हम पार्सल मंगाए थे, आ चुका है। ये हार्ड डिस्क कनेक्टर है, तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। ब्लेड रहा दोस्तों, फाड़ते हैं। देख सकते हैं इस तरह का पैकेज मिल जाता है। PI बॉक्स का कार्ड मिल जाता है। और चलिए इस तरह का बॉक्स मिलता है एक, तो इसको चेन दिया हुआ है। बैग भी बहुत ही अच्छा है पैकिंग दोस्तों। इसमें हमारा हार्ड डिस्क कनेक्टर मिल जाता है, इस साइड में रखते हैं। और एक केबल मिलता है टाइप सी, टाइप ए टू टाइप सी केबल है। और इसमें IP बॉक्स का इसका कार्ड मिल जाता है। और एक ये है, देख सकते हैं दोस्तों, ये किस लिए है देख लेते हैं। इसी तरह दिया होगा दोस्तों। इसको चलिए देखते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह का मिल जाता है, आईपॉक्स का है। खुल जाता है ऐसा। यहाँ पर हार्ड डिस्क लगेगा, चलिए आपको लगा के दिखाते हैं। और यहाँ पर एक LED लाइट दिया है, टाइप सी पोर्ट दिया हुआ। तो चलिए हम कनेक्ट करके देखते हैं। हार्ड डिस्क रहा दोस्तों। ये लग चुका है। यहाँ पर इसमें ढक्कन लगा देते हैं। लग चुका है। केबल भी एक दिया है, अच्छा क्वालिटी का लग रहा। मोबाइल रहा है दोस्तों, OTG केबल है। करते हैं कनेक्ट, इसमें लगाते हैं। लग चुका है इसमें। कनेक्ट दोस्तों हो चुका है, आपको दिखा देते हैं। दिख रहा है कि नहीं, लेकिन आपको हम बाद में दिखा देंगे। यही था दोस्तों, हार्ड डिस्क आराम से कनेक्ट हो जा रहा है मोबाइल में। तो इसी तरह आप लोग मंगा सकते हैं, हार्ड डिस्क बना सकते हैं, स्टोरेज मोबाइल में नहीं है तो। ठीक है दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।